अस्सलामुअलैकुम, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल मेरी यूट्यूब फैमिली को। तो आज का हमारा डिनर है, लौकी की सब्ज़ी है, वाइट राइस है। तो देख सकते हैं गैस, गर्मा गर्म मैंने अभी बनाया है। ईशा की नमाज़ होते ही हम रात का खाना खा लेते हैं फ़ौरन से। और इसके साथ है अंबाड़ी की चटनी, यानी कि गोंगूर पचड़ी जो आंध्रा में कहते हैं। और इसके साथ है चिकन कबाब। और दही तो हमारे घर में हमेशा से रहती है, क्योंकि सिमाल साकिब को दही खाना बहुत अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं गाइस, ये हमारा रात का डिनर है। सिर्फ हम तीनों के लिए बना है, बाकी के लोग फंक्शन में कहीं बाहर गए हुए हैं। मेरा सिमाल साकिब का बना है। सिमाल ज़्यादा डाल दिए है मम्मा आप मुझे, कह के नखरे दिखा रहा है। तो क्या आपके बच्चे भी आपके साथ ऐसा ही करते हैं? मुझे कमेंट करना। अल्लाह हाफिज़ गाइस।